दोस्तों, सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए आप हमसे अनअकैडमी पर जुड़ जाए, क्योंकि यहाँ पर रेलवे की परीक्षा के लिए क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है। उसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा और उसके बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक्स पर क्लिक करते ही आप हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों, रेलवे बोर्ड की ओर से बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। जी हाँ दोस्तों, कुल 40,000 पदों के लिए अधिसूचना रेलवे बोर्ड ने जारी कर दी है और जिसमें टीसी, एसएम और एनटीपीसी की वैकेंसी निकाली जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते और देख लेते पूरी जानकारी। दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आप चैनल के साथ नहीं जुड़े तो नीचे आपको सब्सक्राइब का लाल बटन मिलेगा, उसे क्लिक कर दीजिए, बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली सभी सरकारी नौकरी की अपडेट और रेलवे की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। उसके पहले आपको एक सवाल का जवाब देते जाना है। इनमें से किसे पंजाब केसरी कहा जाता है? आपकी स्क्रीन पर जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं इसमें से एक ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके टाइप करके भेज देना और बन जाना स्मार्ट व्यक्ति। और साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की ओर से बहुत बड़ी खबर आ रही है। टोटल 40,000 पदों के लिए रेलवे की ओर से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है और यह खबर आई है 20 जुलाई 2018 को। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते देख लेते पूरी जानकारी। दोस्तों, रेलवे रिक्रूटमेंट कंट्रोल बोर्ड टू सून रोल आउट 40,000 वैकेंसीज इन इंडियन रेलवे फॉर द ईयर 2018 for the railway job aspirant. 2018 has been amazing year till date as the Indian Railways has been coming up with bumper opening. Now the report have been out that RRB is planning to come up 40,000 more vacancies in Indian Railways for the year 2018. या दोस्तों 2018 में ही ये 40,000 वैकेंसीज आने वाली है और इसमें एएसएम, गुडगार्ड और टीसी के पद होने वाले हैं। और 2018 के स्टार्टिंग में 90,000 वैकेंसी निकाली गई थी ग्रुप सी और ग्रुप डी में, एलपी और टेक्नीशियन और ग्रुप डी में, और जिसके लिए आवेदन की स्क्रूटनी भी खत्म हो चुकी है, एप्लीकेशन स्टेटस भी जारी हो चुका है। अब सिर्फ वेट कर रहे छात्र एग्ज़ाम डेट का और एग्ज़ाम इसकी जल्दी होने वाली है, सितंबर से लेकर नवंबर के बीच में। और उसके बाद 40,000 पदों के लिए अधिसूचना जारी होने वाली है और यही खबर जी बिजनेस के ऑफिशियल चैनल पर भी आई है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुँच सके।